क्या दिल रिपेयर हो सकता है? क्या जिगर की तरह दिल की पैमानकारी भी मुमकिन है? क्या दिल बिल्कुल नया हो जाता है? क्या ऐसा मुमकिन है? क्या कार्डियक ट्रांसप्लांट हो रहा है? अगर इन सारे सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो में जुड़े रहें। माय नेम इज़ डॉक्टर बादशाह, सीनियर रेजिडेंट कार्डियोलॉजिस्ट DH सरगोदा। तो क्या दिल बिल्कुल नया हो सकता है? कुछ हद तक हाँ और कुछ हद तक ना। अगर तो दिल के पट्टे डैमेज हो चुके हैं हार्ट अटैक के बाद, तो उनका मुकम्मल तौर पे रिपेयर होना बहुत मुश्किल है। कुछ हद तक दिल को जो है वो बेहतर किया जा सकता है। अगर हार्ट अटैक के बाद दिल की नालियां तंग होने की वजह से दिल के कुछ मखसूस पट्टे या कुछ खास एरिया डैमेज हो गया है और आप एंजियोग्राफी करते हैं, स्टंटिंग करते हैं, एंजियोप्लास्टी करते हैं, उस नाली को खोल देते हैं, कोरोनरी आर्टरीज अगर खुल जाती हैं और उसके बाद ब्लड फ्लो जो है वो आपके मायोकार्डियम में नॉर्मल हो जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि इजेक्शन फ्रैक्शन ऑफ हार्ट बेहतर हो जाए। हमने खुद देखा है, पेश हार्ट अटैक के साथ आता है, उसकी इजेक्शन फ्रैक्शन 30-35% पे चली गई है, जो पंपिंग की सलाहियत है। लेकिन आपने उसके एंजियोग्राफी की है, उसको स्टंटिंग की है, मेडिकेशंस आपने दी है, तो उसके बाद जो है मरीज़ की इजेक्शन फ्रैक्शन 45% हो गई है। नॉर्मली जो है इजेक्शन फ्रैक्शन वो 50 to 60% नॉर्मल होती है। 50 से कम हो तो उसे हम कहते हैं माइल्डली रिड्यूस इजेक्शन फ्रैक्शन है, 40 से कम हो तो रिड्यूस इजेक्शन फ्रैक्शन कहते हैं। तो अगर एंजियोग्राफी हो जाए, स्टंटिंग हो जाए, बाईपास पेशेंट का अगर हो जाता है, उससे काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि दिल बिल्कुल बेहतर हो जाए। बिल्कुल नया तो नहीं हो सकता, लेकिन काफ़ी ज़्यादा जो फंक्शन कैपेसिटी है, जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है, वो बेहतर हो जाती है। मरीज़ अगर टाइम पे दवाइयाँ लेता है, परहेज़ करता है, नमक से परहेज़ करता है, अपना ब्लड प्रेशर शुगर कंट्रोल करता है, और जो बेसिक अगर हार्ट फेलियर है उसकी जो 4 मेडिकेशन हैं, बीटा ब्लॉकर, एस और मिनरलोकॉर्टिकॉइड रिसेप्टर एंटागोनिस्ट और SGLT2, एम्पागलिफ्लोजन, डापागलिफ्लोजन, चारों बेसिक दवाइयाँ लेता है, सर एंटीप्लेटलेट स्टैटिन लेता है, LDL कंट्रोल में रखता है, तो बिल्कुल उसका दिल काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर सकता है। उसकी जो फंक्शनल जो क्लासिफिकेशन है, नया हार्ट क्लास एसोसिएशन 1 to 4, वो बेहतर हो सकती है। उसकी अंजाइना बेहतर हो सकता है, कैनेडियन क्लासिफिकेशन ऑफ अंजाइना बेहतर हो सकती है, उसकी लिप क्लास उसकी बेहतर हो सकती है, तो बिल्कुल इंप्रूवमेंट आ सकती है। तो आज से ही स्मोकिंग छोड़िए, ब्लड प्रेशर शुगर कंट्रोल कीजिए, मोटापे को दूर कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, नमक से परहेज कीजिए और अपने दिल को मजबूत कीजिए और रिपेयर कीजिए। चलें, मुकम्मल नहीं, कुछ हद तक दिल बेहतर हो जाएगा, आपकी फंक्शनल कैपेसिटी बेहतर हो जाएगी। और खाने के अंदर कोशिश करें कि ऑलिव ऑयल और देसी घी का ज़्यादा इस्तेमाल करें। ये जो सैचुरेटेड फैट्स हैं, जो बहुत ज़्यादा ये आजकल जो घी इस्तेमाल हो रहे हैं इनके अंदर हैं, ये बहुत ज़्यादा दिल की नालियाँ बंद कर रहे हैं। फास्ट फूड से परहेज़ करें, बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले ना खाएं, अपनी जो ज़हनी सेहत है उसको ठीक रखें, रात की नींद पूरी करें और इबादत करें अपने खुदा की, टाइम पे नमाज़ पढ़ें, लोगों के साथ हंसते खेलते रहें, तो दिल आपका ठीक रहेगा।